अब हम कनेक्ट हमारे स्पीडोमीटर के और आरपीएम मीटर के, क्योंकि हर चीज़ हमारी एक्यूरेट चालू होनी चाहिए। कस्टमर ने अगर ख़र्चा किया, शौक़ से मीटर मंगवाया, तो इंशाल्लाह मीटर हम मुकम्मल इंस्टॉल करेंगे। तो इसमें टेस्टर को हमने ग्राउंड कर लिया है। टेस्टर को ग्राउंड करके ये हम स्पीडोमीटर की वायर ट्रेसेंगे। इसमें ये हमारी स्पीडोमीटर की वायर है। ये बनती है हमारी स्पीडोमीटर की वायर। ये है जी नीली कलर की तार है। ये हमारा ब्लू कलर है, नीला, और इसमें पिंक कलर की धारी है, पिंक कलर की। ये हमारी स्पीडोमीटर की है और ये हमारी ब्लू कलर की है वायर। ये हमारी आरपीएम सिग्नल की है। हम आरपीएम मीटर भी चेक करवाएंगे, लेकिन आरपीएम मीटर ग्राउंड करने से हमारी सुई जो है वो हरकत नहीं कर रही। तो टेस्टर को हमने जमा पे लगा दिया है। तो आरपीएम चेक करते हैं, क्या हम बाहर चेक कर सकते हैं। ये हमारी आरपीएम की है। टेस्टर को हमने जमा पे लगाया, तो फिर हमने आरपीएम का जो वायर है वो ढूंढ ली है। ये हमारी आरपीएम की है, हमने आपको चेक करवाई है। और ये हमारी स्पीडोमीटर की है, ये दो। और अब इसमें ये मीटर में जो पिनें लगी हुई हैं, ये इसकी बनती है, पिछली सब्ज़ रंग का ग्रिप है। और पीछे से हम चेक करेंगे पिन आउट्स, तो वैसे तो गिनेंगे पिन आउट असल जेन्युइन तरीके से तो बहुत लंबी पिन आउट हो जाएंगी, इसलिए पीछे से गिन लें। 1 2 3, यानी 2 नंबर पिन पीछे से हमारी ग्रिप इधर सीधी है, मीटर को सीधा ऐसे रखना है। 2 नंबर पिन पे हमारा स्पीडोमीटर है और 3 नंबर पिन पे हमारा आरपीएम मीटर है। तो इसमें चेक करते हैं कि हमें पिनें चेंज करनी पड़ेंगी। ये कलर कोड सेम है। ये हमारा स्पीडोमीटर का है और ये आरपीएम मीटर का है। ये पिनें हमारी पीछे जाएंगी। ग्रिप को हमने ऐसे पकड़ना सीधा, और ये पीछे वाली लाइन 2 नंबर और 3 नंबर चेक करते हैं हम। 2 नंबर पिन फिर मैं जाके कर लूँगा घर, वो विच करना ही है, फिर क्लोज ही करना। कर लो कोई बस, ठीक है, कोई नहीं है? बस कोई नहीं। आ जाए। असल में आज लड़का नहीं आया, तो बस खुद ही वीडियो बना रहे हैं, इसलिए थोड़ी मुश्किल पेश आ रही है आपके लिए। 3 नंबर और 2 नंबर, 2 नंबर तो हमारी खाली है और 3 नंबर ये हमें पिन निकालनी पड़ेगी। तो इसमें हम अभी इंस्टॉल करेंगे। ये हमारी पिन्स आरपीएम की और स्पीडोमीटर की। ये हम वायरें निकालेंगे आरपीएम की और स्पीडोमीटर की, और जो पिछली वाली लाइन है इसमें इंस्टॉल करेंगे। तो हमारा स्पीडोमीटर और आरपीएम मीटर चालू हो जाएगा।